वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल दोस्तों। तो आज हम बनाने वाले हैं स्पीकर। तो ये आप देख रहे हैं, इसमें जो ये वाला है इसमें लगाया, ये साइज़ है 5 इंच का है। तो ये 10 इंच का था, आपने थंबनेल देख लिया होगा। तो ये कैसा अभी साउंड आएगा लास्ट में आपको वीडियो को मिल जाएगा। तो क्या 10 इंच के स्पीकर का जो है हमने जो 5 इंच में लगाया, तो इसमें क्या रिस्पॉन्स आया क्या नहीं आया, ये आपको वीडियो के एंड में बताएंगे।